राजस्थान राज्य भारतीय स्काउट व गाइड जिला मुख्यालय बाड़मेर की ओर से आयोजित 5 दिवसीय स्काउट गाइड राज्य पुरस्कार प्रशिक्षण शिविर में प्राथमिक सहायता के अंतर्गत आपातकालीन स्थिति में किस प्रकार से मरीज को जो कि बेहोश है हॉस्पिटल तक सहजता से पहुंचाया जा सकता है, उसका प्रशिक्षण प्राप्त करती हुई ये बालिकाएं प्रशिक्षक रघुनाथ राम वाघेला, स्थानीय संगदौरी मना शणधरी और बायतू से व बाड़मेर से गाइड बालिकाएं प्रतिनिधित्व कर रही है। ये हमारे पास में घड़ी है। अब देखिए एक बात और ध्यान रखने की, हमारे पास लाठियाँ दो और ध्यान रखें तो एक लाठी का एक सिरा कमजोर है, ठीक है ना? तो लाठी को सिरा दीजिए ताकि मेंटेनेंस उनका रिकॉर्डिंग उदयराम चौधरी, मानद सचिव स्थानीय संगठन मरीजों का उसी अनुसार करें, बना के छोटा और मरीज आधे आधे यात्रा लूज बना दिया जो घोड़ी की तरह लग रहा है, ठीक है? देखो दोनों दरी पे रखी हुई है, दोनों लाठियां इसके ऊपर डाल दी, ये यहाँ पे ठीक है, डाल दिया और ये लंबा ज़्यादा है, देखो क्या बोलते हैं, छोटा अपने बनाइए। अब इसके आराम से वो पीछे वाला भाग दबा हुआ है, ये ऊपर से दब जाएगा और फिर ये खोलने की संभावना भी नहीं रहेगी। आगे बात समझ में? डाउट? ये दरी जो है इस तरह से अपन बोरी से भी इस तरह मान लो कि अपन बात दरी भी नहीं है, दरी भी नहीं है तो बोरी के द्वारा स्ट्रेचर सीढ़ी बनाया जा सकता है। ये तो सिर की पट्टी यहाँ लग सकती है, तो ये तो आप खुली है वो होती है बस कपड़े की पट्टी और ये विभिन्न प्रकार के स्ट्रेचर अपने आजाद में तो अपना बड़ा विभिन्न प्रकार के स्ट्रेचर, तो ये इस तरह से अपन घायल व्यक्ति को किसी भी परिस्थिति में देखने के लिए वो चलने फिरने हिलने डुलने में असमर्थ है, उसको लिटा के स्ट्रेचर पर लिटा के उसको है जो है अपन वहाँ हॉस्पिटल तक पहुँचा सकते। यदि पहाड़ी एरिया अपन वहाँ तो कोई गाड़ी ऊपर जा ही नहीं सकती, अपन हाइक भी रहते वहाँ उसको कैसे लेंगे, वहाँ तो गाड़ी जाती है, फिर अपन को स्ट्रेचर के माध्यम से उसको नीचे जाना होगा, फिर उसके माध्यम से गाड़ी वहाँ कहाँ पर हॉस्पिटल ये कि घर अपन को सेवा स्काउट है, सेवा भावी क्या है वो सेवा हमारा मेन मोटो है, तो हमें इस तरह से किसी की सहायता की जा सकती है।